হ্যালো বন্ধুরা, আবার ফিরে আসলাম একটি নতুন ভিডিও নিয়ে, हिंदी और बांग्ला मिशिए। एमवी कलेक्शन का जो नया बोर्ड है ना, उसके ऊपर ये बोर्ड देखने में बहुत अच्छा और कॉम्पैक्ट साइज, छोटा मोटा। इस बोर्ड को कंपनी वालों ने बोलता है 300 वाट का, 4 ट्रांजिस्टर में। অনেক বড় বড় ডায়লগ দেয়, দেখা যাক কেমন হচ্ছে। मतलब बहुत बड़ा बड़ा डायलॉग मारता है, देखा जाक कितने वाट का आउटपुट निकालता है। ये बोर्ड कनेक्शन करना बहुत इजी है। इसमें 4 ऑप्शन दिया गया है, एक वोल्टेज इनपुट और एक ऑडियो इनपुट और एक ऑडियो आउटपुट और एक ऑडियो आउटपुट। और ये है एमवी कलेक्शन का बीटी बोर्ड, झोंकार बोर्ड बोलता है इसको, कोई भी बेस्टोन बोर्ड बोलता है। ये भी एमवी कलेक्शन का ही है, बहुत छोटा साइज का। इसमें जो नॉब लगा था वो मैंने निकाल दिया, क्योंकि ये नॉब कैबिनेट के अंदर सही से नहीं सेटिंग खाता है, इसलिए। এই বোর্ডের মধ্যে LM324 এর দুটো আইসি লাগানো আছে, আর কয়েকটা বক্স টাইপের পিএফ লাগানো আছে, যার জন্য দেখতে অনেক সুন্দর লাগে। এরপরে লাগবে ক্যাপাসিটার। इसके बाद चाहिए पावरफुल दोनों कैपेसिटर, क्योंकि मैं 24/024 का ट्रांसफार्मर यूज़ करने वाला हूँ, इसलिए। यही है वो दोनों कैपेसिटर, जिसका वैल्यू है 63 वोल्ट 10,000 माइक्रोफैट। और चाहिए एक कैबिनेट, कैबिनेट के अंदर सेटिंग करने के लिए, और एक चाहिए ब्रिज डायोड। कोई भी कोई इसको रेक्टिफायर भी बोलता है, एसी को डीसी करने के लिए। इसको भी हम कनेक्ट करूँगा। तो चलिए शुरू करते हैं कनेक्शन। फटाफट हम कनेक्शन कर लेता हूँ। এই বোর্ডটিকে চালু করার জন্য 12-0-12 একটি ट्रांसफार्मर লাগবে। मतलब इस बोर्ड को चालू करने के लिए 12-0-12 का एक ट्रांसफार्मर चाहिए। 1 एम्पियर का हो तो भी चलेगा। ये देखो 12-0-12 1 एम का। तो इसको हम इसके साथ कनेक्शन कर लेंगे। তো বন্ধুরা, এখন আমি एम्पलीफायर সার্কিটটিকে कैबिनेटेर संगे भालो करे टाइट करे निब। मतलब एम्पलीफायर का जो सर्किट है ना, उसको हमें कैबिनेट के साथ अच्छी तरह से टाइट कर लेंगे। হয়ে গেল মাখনের মতন টাইট, एकदम दाना पड़ा टाइट दिए दिलाम। मतलब मक्खन जैसा बोर्ड को हम टाइट कर दिया हूँ।
এখন অ্যাম্প্লিফায়ার বোর্ডের সাথে পাওয়ার ট্রান্সফরমারের কানেকশনটা দিয়ে নিব। মাইনাস, প্লাস আর গ্রাউন্ড তিনটা তার একসঙ্গে সোল্ডারিং করে নিয়ে তিনটা তার ट्रांसफार्मर कैपेसिटर और पावर सप्लायर संगे कनेक्शन कर देव। मतलब अभी मैं इस बोर्ड का पावर सप्लाई का कनेक्शन करने वाला हूँ। तीनों वायर प्लस वोल्ट, माइनस वोल्ट और ग्राउंड वोल्ट कैपेसिटर के साथ कनेक्शन करने वाला हूँ। दिल जिगर नजर क्या है, मैं तो तेरे लिए जा भी दे दूं। ओ मेरे जान जा, तू है मेरा जहां, मैं तो तेरे लिए जा भी दे दूं। दिल जिगर नजर क्या है, मैं तो तेरे लिए जा भी दे दूं। होगा कैपेसिटर का कनेक्शन। তো কানেকশন করতে করতে বলছি সব বন্ধুদের, ভিডিও দেখলে হবে একটু সাবস্ক্রাইবটা করে দিও, সঙ্গে একটু ঘন্টাতেও টোকা মেরে দিও। এখন এটা চালু করে দেখি কেমন সাউন্ড হচ্ছে। তো একটা ছোট स्पीकर লাগিয়ে দিচ্ছি, मतलब एक छोटा मोटा स्पीकर हम कनेक्ट कर रहा हूँ, देखता हूँ क्या होगा। एक बड़ा वाला 8 इंच का स्पीकर मैंने लगा दिया। तो बहुत ही सुंदर साउंड क्वालिटी था। বেশিক্ষণ গানটা প্লে করলাম না, কারণ কপিরাইট আসতে পারে। ভিডিও अच्छा लगे तो लाइक करे, सब्सक्राइब करे। ओके बाय।